हेलो एवरीवन, वेलकम टू बैंक ब्लॉगर। आज की इस वीडियो में मैं चंडीगढ़ एडमिनिस्ट्रेशन की टाइपिंग के बारे में डिस्कस करने जा रहा हूँ। मेरे नॉन में जो थे उनका आज टाइपिंग टेस्ट था, तो चलिए डिस्कस करते हैं। जो उन्होंने बताया है मैं वही पिक्चर यहाँ पर क्लियर करने लगा हूँ। तो किन बात का आपने ध्यान रखना है और क्या वहाँ पर होगा, तो जिनका पेपर 21, 22 और 23 तारीख को है तो वो ये वीडियो ज़रूर देखें और इस वीडियो को एंड तक देखें। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले तो क्या होगा, वहाँ पर आपकी अटेंडेंस होगी, ठीक है। फिर सेकेंडली आप अपने पीसी के सामने बैठोगे और ठीक है। और जो टेस्ट हुआ था वो वर्ड के एमएस वर्ड में हुआ था, ठीक है। एमएस वर्ड में आपका टेस्ट हुआ था। आपके डेस्कटॉप पे जो स्क्रीन होगी आपकी, वहाँ पर एक फ़ाइल मिलेगी आपको, ठीक है। उसको आपने सेव एज़ कमांड देनी है। सेव एज़ देनी है, या तो कंट्रोल एस करोगे आप, ठीक है। अगर माउस नहीं छेड़ना तो सिंपल आपको कमांड बता देता हूँ, कंट्रोल एस करना है या आपने F12 करना है अगर ऑलरेडी कंट्रोल एस हुआ है, ठीक है। क्योंकि सेव एज़ में हम F12 करके उसको नेम देते हैं, ठीक है। तो उसको आपने रोल नंबर से सेव करना है, ठीक है। रोल नंबर से सेव एज़ करना है ताकि आपने जो उस पर टाइप किया है वर्ड पे, तो वो आपको वो आप ही का ही रोल नंबर होगा और आप ही की वो होगी टाइपिंग उसमें, ठीक है। तो ये सब करने के बाद, ठीक है, उनका जो भी स्क्रीन आपको दिखेगी ना, वहाँ पर कोई भी आपने सेटिंग नहीं छेड़नी, ठीक है। उनके मुताबिक 12 का फ़ॉन्ट था वहाँ पर। जो फ़ॉन्ट का साइज़ था वो 12 था, ठीक है। और आपने कोई भी सेटिंग वहाँ पर नहीं छेड़नी, वो इंस्ट्रक्शन भी आपको बताएंगे ना। आपने माउस कहीं कहीं पर भी नहीं लेकर जाना। और ठीक है, जब वो टाइपिंग जैसे उन्होंने करी, मैं बताऊंगा आगे जाकर क्या क्या उनका मतलब कि टाइपिंग किस वे में थी। एक पूरा पैराग्राफ था कि अलग अलग पैराग्राफ थे, ठीक है। तो एक तो प्रिंटेड फॉर्म आपको दिया हुआ था, प्रिंटेड शीट थी, ठीक है। उसमें से उनके आई थिंक वो कह रहे थे 3-4 मतलब जैसे पैराग्राफ आ गए, वो थे वहाँ पर, ठीक है। और पैराग्राफ में अगर देखिए, कन्फ्यूज़न आपने बिल्कुल नहीं रखनी। जैसे मैंने आपको पहले भी पिछली वीडियो में बताया था कि अगर तो पैराग्राफ देखिए, मतलब यहाँ से लाइन स्टार्ट हुई, यहाँ ख़त्म, फिर लाइन स्टार्ट होती है यहाँ से, ठीक है। तो यहाँ पर आकर ख़त्म, ठीक है। यहाँ पर हम लगाएंगे एंटर और फिर यहाँ से एक पैराग्राफ शुरू ऐसे, फिर यहाँ पर ख़त्म, फिर यहाँ पर एंटर, फिर एक पैराग्राफ यहाँ से शुरू, ठीक है। तो यहाँ पर आपने टैब की का इस्तेमाल करना है। अगर ये पहले पे आपको स्पेस दिख रही है ना, जैसे ये स्पेस दिख रही है आपको, तो यहाँ पर आपने टैब की का इस्तेमाल करना है, ठीक है। और बैक स्पेस, जैसा मैंने कल भी वीडियो में जो बनाई थी, जो रिवाइज्ड गाइडलाइन के ऊपर थी, बैक स्पेस का इस्तेमाल आप कर सकते हो बड़े आराम से, ठीक है। पर ये नहीं है पर आप बैक स्पेस ही वहाँ पर करते जाओ, ठीक है। तो बैक स्पेस का इस्तेमाल वहाँ पर हुआ था। कोई भी वर्ड अगर रॉन्ग टाइप हो गया है वहाँ पर, तो आप उसको सही कर सकते हो, ठीक है। पैराग्राफ जो थे वो कह रहे थे कि नॉर्मल पैराग्राफ था, कोई चाइल्ड लेबर पता नहीं ऐसे कुछ पैराग्राफ था। और ठीक है, कोई इतना टफ नहीं था, कोई मतलब कि उनको ना तो कोई मतलब ऐसा न्यूमेरिकल फिगर दिखी है, ठीक है, ना तो कोई स्पेशल करेक्टर थे वहाँ पर, ठीक है। नॉर्मल जैसे पैराग्राफ होता है ना टॉपिक के ऊपर, जैसे मान लो चाइल्ड लेबर के ऊपर पैराग्राफ आ गया, तो आपने वही टाइप करना है, ठीक है। और जैसे फुल स्टॉप के बाद डबल स्पेस आपने लगानी है, ये चीज़ें तो वहाँ पर आपने गाइडलाइंस को मैं पहले भी वीडियो में बना चुका हूँ, वो वीडियो आप वो देख सकते हो, ठीक है। और जब भी आप फुल स्टॉप के बाद आपने कोई भी लेटर डालना है तो शिफ्ट का इस्तेमाल करना है आपने, ठीक है। जैसे फुल स्टॉप के बाद दा लिख रहे हो आप, ठीक है, तो शिफ्ट प्लस टी प्रेस करोगे आप, शिफ्ट प्लस टी, ठीक है। तो इन बातों का आपने ध्यान रखना है, कोई भी आपने सेटिंग नहीं छेड़नी। और हाँ, वर्ड्स में एमएस वर्ड में क्या होता है, सबसे इम्पोर्टेंट जो बात उन्होंने कही थी कि जैसे हम लोग जब टाइप करते हैं ना वर्ड में, तो एक रेड लाइन आ जाती है जब हम कुछ को गलत करते हैं, ठीक है। तो उनको ना वहाँ पर ऐसा कुछ नहीं दिखा, कोई रेड लाइन नहीं थी, ठीक है, ना ही एक ग्रीन लाइन भी आती है, ठीक है। वो कुछ भी नहीं था, वो ऑप्शन में उन्होंने डिसेबल किया हुआ था। आप जाकर गलती ना करना कि उसको इनेबल करने की, हो सकता है आपको डिस्क्वालीफाई कर दे। आपने उनकी कोई भी सेटिंग को नहीं छेड़ना, ठीक है। उनका जो भी हेडर फुटर जो भी वहाँ पर होगा ना, वैसा ही रहने देना है। आपने सिर्फ क्या करना है, उसको सेव एज करना है और अपना कीबोर्ड चेक कर लेना है, ठीक है। अगर तो आप कीबोर्ड से वो सेटिस्फाई नहीं हो, ठीक है, तो वो आपको चेंज करके दे सकते हैं, ठीक है। अगर तो वो बिल्कुल ठीक है, अगर आप मतलब कि नॉर्मल आपको लगे कि नहीं यार ये अच्छा खासा चल भी रहा है, ठीक है, एक बार वो प्रैक्टिस करवाएंगे आपकी, उन्होंने बताया था जैसे,
ठीक है। अगर वो काम नहीं कर रहा फिर वो चेंज करेंगे, ठीक है। ये नहीं कि आपको डेल का चाहिए या एचपी का चाहिए, ऐसा नहीं कुछ भी काम करना वहाँ पर, ठीक है। इतना भी आप कंफर्ट जोन में मत जाना अपने, ठीक है। कोई भी इतना टफ पैराग्राफ नहीं था और इस चीज़ का आपने ध्यान रखना है, ठीक है। उनकी कोई भी सेटिंग को आपने नहीं छेड़ना, जो भी वहाँ पर सेटिंग चल रही है वैसे ही चलनी देनी है, ठीक है। अगर कुछ होते हैं ना, जैसे वर्ड में जैसे आपने पैराग्राफ कर लिया टाइप, ठीक है, ये मेरा टाइप हो गया। और हाँ, सबसे बड़ी बात वहाँ पर 8th पॉइंट ये था कि कोई भी टाइमर मतलब कि आपके सामने नहीं आएगा। जब उन्होंने कहना है स्टार्ट तो आपने स्टार्ट करना है, जब उन्होंने कहना है स्टॉप तो आपने वहाँ पर रुक जाना है, ठीक है। स्टॉप के बाद कोई भी की प्रेस नहीं करनी है, आपको डेस्कटॉप से आपके थोड़ा सा पीछे कर देंगे वो, ठीक है। उसको सेव मतलब करके फिर उसका आपको प्रिंट आउट निकालेंगे, ठीक है। जो भी वो प्रिंट आउट होगा, ठीक है, वो प्रिंट आउट के कहते हैं लास्ट में उसको आपको नंबर ऑफ स्ट्रोक मिल जाएंगे। जितने आपने स्ट्रोक करे होंगे ना वो आपके लास्ट में आपको दिख जाएंगे, और उस शीट पे आपके क्या लेंगे, वो सिग्नेचर लेंगे, ठीक है। ताकि कल को आपको लगे कि नहीं यार मेरा तो टाइपिंग टेस्ट बड़ा अच्छा गया था, मुझे मतलब डिस्क्वालीफाई कर दिया इन्होंने कि कुछ ना कुछ जोल हुआ होगा। अगर आप आरटीआई वगैरह डालोगे ना तो फिर वो पेपर पे ऊपर आपके साइन होगे, तब ताकि आपको पता रहे कि हाँ ये चीज़ मेरी ही थी, ठीक है। और एक चीज़ का आप ध्यान रखना है इस पर कि जब भी प्रिंट आउट निकले ना तो ये देख लेना कि आधा अधूरा ना निकल जाए, ठीक है। आप अपनी जब वो टाइप करोगे ना पैसेज पैसेज पे आप अपनी लास्ट वाली लाइन मतलब कि लास्ट वाले 4-5 वर्ड देख लेना कि वही टाइप हुए ना, ठीक है। इस चीज़ का आप ध्यान रखना कि स्क्रीन में जो आपका टाइप गया है और वो शीट के लास्ट वाले जो 3-4 वर्ड्स हैं वो सेम मतलब मैच कर रहे हैं ना आपके। तो इस चीज़ का ध्यान रखना ताकि आपका ये ना हो कि स्ट्रोक आपने वहाँ पर ज़्यादा लगाया और वहाँ पर प्रिंट आउट में कुछ मिस्टेक की वजह से कम शो कर रहे हो, ठीक है। इन चीज़ों का आपने ध्यान रखना है। तो बस यही कुछ था वहाँ पर जो हुआ है। तो अगर आपके कुछ डाउट है रिलेटेड टू यार टैब कैसे करना, अभी यार देखो ये सब चीज़ें ना नॉर्मल है वहाँ पर, ठीक है। बैक स्पेस का भी यूज़ कर सकते हो आप लोग। तो यार पैराग्राफ सिंपल है, कोई भी स्पेशल करेक्टर नहीं है, कोई भी न्यूमेरिकल वैल्यू नहीं है। तो आपने हाँ, अगर मैं एक चीज़ आपको वो करना चाहूँगा कि हाँ, अगर आपने कीबोर्ड रखा हुआ है ना, जैसे यहाँ पर आपका कीबोर्ड पड़ा हुआ है, ठीक है, ये आपकी स्क्रीन है, ठीक है। जो टेबल के थोड़ी सी स्पेस होगी ना, पेज यहाँ पर रखने की कोशिश करना, अगर यहाँ पर एडजस्ट होगा तो वहाँ पर आपकी टाइपिंग अच्छे से होगी, ठीक है। उसको राइट साइड रखोगे ना, राइट साइड में आपको देखने में ज़्यादा तकलीफ होगी, मतलब कि दिक्कत ज़्यादा आ सकती है। या तो उसको लेफ्ट साइड पे रखने की कोशिश करो, मतलब प्रैक्टिस ऐसे करो, या उसको फ्रंट पे रखोगे तो वो सबसे ज़्यादा बेटर होगा। बाकी वहाँ पर डिपेंड करता है कितनी स्पेस वहाँ पर मिलेगी। ये एक जस्ट एक एडवाइस ही थी मेरी कि अगर आप टाइपिंग करते हो तो इस तरीके से आप एक बार शिफ्ट करके देखो कि आप कहाँ पर ज़्यादा आपके कंफर्टेबल हो उसको, ठीक है। और आपका ध्यान आपकी शीट के ऊपर ही होना चाहिए, शीट के ऊपर ध्यान रहेगा तो आप ज़्यादा से ज़्यादा स्ट्रोक वहाँ पर करोगे, ठीक है। क्योंकि अगर आप शीट पर देखोगे, स्क्रीन पर देखोगे तो आप गलती कर जाओगे कहीं ना कहीं, ठीक है। लाइन स्किप भी कर सकते हो। तो ध्यान आपका शीट के ऊपर ही होना चाहिए जो चीज़ आपने टाइप करनी है, ठीक है। और शीट मैंने आपको यहाँ पर बता दिया है, अगर तो स्पेस दिख रही है आपको तो टैब मारना है, अगर नहीं दिख रही तो टैब का इस्तेमाल नहीं करना, ठीक है। बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अगर कोई इसके अलावा भी अगर आपके कोई ना कोई डाउट रह जाएंगे, ठीक है, तो आप कमेंट करिए, तो मैं कमेंट सेक्शन में आपके डाउट क्लियर करने की कोशिश करूँगा। तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और चैनल पे आप अगर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। थैंक यू।